सर्दी का इलाज, नाक में से पानी बह रहा हो तो ये जो मध्यमा है, मिडल फिंगर है दोनों हाथ की, उसको यहाँ साइड में दबाने का है। ये जो हड्डी है उसे यहाँ से दबाने का है, नीचे से ऊपर तक आना है। इस तरह से 2 से 3 मिनट आप दबाइए, आपका नाक में से पानी बहना तुरंत बंद हो जाएगा। और हाथ के पंजे में चारों उंगलियों के बीच में जो यहाँ एक पॉइंट है, यहाँ पर आपको प्रेस करना है। ये सर्दी का पॉइंट है, तो इससे आपकी सर्दी भी गायब हो जाएगी। तो ये अक्सर इलाज है, नाक बहता हुआ नाक आपका बंद कर देगा ये वाला। दोनों हाथ की मिडल फिंगर में साइड में दबाने का है, इस तरह से। धन्यवाद। मैं मीना चौहान, प्रणाम जी।